फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ दिखाने जाती हूँ। ये देखो, एक सेकेंड, ये 3 बर्ड्स तो अंदर है लेकिन चौथा बर्ड कहाँ है? दिखाऊँ वो क्या कर रहा है? ये सब तो एलोवेरा खा रहे हैं, खाना खा रहे हैं, पानी पी रहे हैं, लेकिन ग्रेटेस्ट महा बच्चा ये रहा। ये वाइट कटोरी में इसके पानी है, सिल्वर कटोरी में इसका खाना है, आई मीन राइस है, और ये झूला झूलते हैं और सोते हैं ऐसे ऐसे। बच्चों ये बहुत क्यूट है, ये हमसे बिल्कुल भी नहीं करता। इनके पास जाओ तो भागो भागो, इसके पास जाओ तो वाओ वेरी नाइस। अच्छा झूला झूलना है और राइस भी खाना, वाह वाह वाह। ये मिट्टी भी खाता है, मिट्टी का सबसे बड़ा लवड़ है। अभी आपको दिखाऊं, इसकी लाइव दिखा दूं जूम करके। यम्मी यम्मी, वीडियो बनाऊंगा मेरी स्टाइल तो बहुत अच्छी है।